क्या आप जानते हैं भारत में एक ऐसा भी आदमी है जिसकी खुद की एक ट्रेन है और वो आदमी एक किसान है। इस ट्रेन का सारा किराया इंडियन रेलवे इस किसान को देता है। आखिर इन्होंने इतनी महंगी ट्रेन को कैसे खरीद लिया, चलिए जानते हैं। दोस्तों, ये बात है 2007 की, जब इंडियन रेलवे ने एक किसान की जमीन पर बिना उसकी मर्जी से ट्रैक्स बिछा दिया था। फिर उन्होंने इंडियन रेलवे पर कंपनसेशन का केस कर दिया। 5 साल चले इस केस में उनकी जीत 2012 में हुई, लेकिन कोर्ट ने इन्हें पैसे न देकर उस रूट पर चलने वाली स्वर्ण शताब्दी एक्सप्रेस का ही मालिक बना दिया। आज तक उस ट्रेन की सारी कमाई उन्हीं आदमी को जाती है जिनका नाम संपूर्ण सिंह है, जो कि पंजाब के लुधियाना में रहते हैं। और ये ट्रेन रोज अमृतसर से दिल्ली आती जाती है। वीडियो पसंद आई, सब्सक्राइब